अरे बाप रे मछुआरा, मुझे बेचारी मछली को बचाना होगा। किधर है तुम मछली? अरे वो रही। तुम चिंता मत करो प्यारी मछली, अब तुम आजाद हो। अरे इसके मुंह में तो कांटा फंसा है। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से बहुत दर्द हो रहा होगा ना तुम्हें? कोई बात नहीं, अब तुम जा सकती हो। मुझे पानी में सांस नहीं आ रही। बिल्लू तुमने मेरी जान बचाई, अब मेरी बारी है। क्या आपने किसी की हेल्प की है? कमेंट करके बताएं और ये वीडियो अपने फ्रेंड को भी शेयर कर देना।